वो का कर गिरेगा तो बच जाएगा ना, बंदर बंदर बच जाएगा। गड्ढा नहीं ना है। देखिए दोस्तों, ढिल्ला ही लोग देखिए निकाल रहा, साला अब वो जा रहा है, खिला दिखा रहा। देखिए देखिए कैसे कैसे कर रहा। वो देखो ये रांची का चिड़िया खाना है भाई। भागा। ये रांची का चिड़िया खाना है। देखिए ढिल्ला कैसे हेर रहा। रांची का नहीं, इरबा का चिड़िया खाना है। अबे तो रांची झारखंड का हुआ ना। ये रांची झारखंड का मशहूर है। दोस्तों अगर ये वीडियो आप सबको अच्छा लगे तो मेरे समीर दिलवाला यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ले लो ने को पकड़ के यार, रुका है छोटा बच्चा वहाँ अगर उस साइड पार हो गया ना तो सेफ नहीं आएगा, अगर आया तो। कितना सारा बंदर है बाप। कैमरा वीडियो को फुल स्क्रीन कर दीजिए। वो देखो सीढ़ी में चढ़ रहा है साला पतला में, देखो सर्कस दिखला रहा है उसका। कैसे कैसे चढ़ रहा है। देख रहे हैं बॉडी बनाएगा, वो नीचे आ जाएगा, भी लटक जाएगा। हट हट हट। देख रहे हैं डिप्स मार रहा, डिप्स पूरा तो है। कितना छोटा छोटा बंदर है। वो वाला नहीं देख ले। जड़ता एगो बंद कर, मेरे से करने सकेगा, मेरे से करने सकेगा। हां साला आप चिल्लाता है लोग। अच्छा ये लोग के पीछे पीछे लाल क्या हो जाता है यार। ये लोग का बम लाल क्या हो जाता है जी। पता नहीं, कुछ को पता। मेन बात पीछे बैठता है ना, इसलिए लाल हो जाता है ये लोग। वो टायर वाला देखो, वहाँ टायर वाला देखो, टायर क्या कर रहा है, झुलवा झूल रहा है। देखो टायर वाला देखो जी, झुलवा झूल रहा है वहाँ। वही घर है ना, वही घर। वो देखिए